नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर शंभू प्रसाद शाह आज होम्योपैथिक संबंधी विशेष जानकारी दे रहा हूँ। हमने इससे पहले बहुत सारा वीडियो दिया हुआ है। कुछ नए समस्या के जानकारी के साथ फिर से आया हूँ। जैसे कि होम्योपैथ में हिचकी की बहुत ही अच्छी दवा है। हिक्कप जो बार-बार हिक्कप की परेशानी रहता हो, बार-बार हिचकी होता हो, कुछ खाने-पीने से या किसी भी टाइम आता हो, ये अपने इसके बहुत सारे कारण होती है। कुछ नर्व डैमेज होने के वजह से होता है, अत्यधिक भोजन करने के कारण भी होते हैं, गैस एसिडिटी की परेशानी हो, साथ में वोमिटिंग टेंडेंसी हो, उस अवस्था की होम्योपैथी में बहुत ही अच्छी कारगर दवा है। सिंगल मेडिसिन बता रहा हूँ, किसी प्रकार की हिचकी में लाभदायक है। साइक्लोटा भिरोसा 30 2-2 बूंद करके 3 बार ले, काफ़ी लाभदायक है।